एवरीवन कैसे हैं सब है के सब खरीदे होंगे एंड जैसे कि मैं आपको बताती रहती हूँ कनाडा के बारे में गैन के बारे में मालूम और लेकिन आज मैं आपको कनाडा के बारे में एक डार्क साइड बताना चाहती हूँ कनाडा जो है वो बिला दुनिया का एक बहुत कहें बेहतरीन मुल्क है जहाँ पर बहुत अच्छे मौाक़े रहे तालीम के इसके अलावा सेहत के और जॉब्स वगैरह के अपनी जिंदगी को बेहतर बनाने के बहुत ज़्यादा इमिग्रेंट्स इस मुल्क में आए और आते हैं और आते रहेंगे और कनाडा हमेशा से उन सब लोगों को इमिग्रेंट्स को पना देते है उनको बहुत अच्छी जिंदगी गुजारने के सब सहूलियात वो देता है लेकिन जब से कोविड के बाद से यहाँ पे हालात कुछ गड़बड़ से हो रही हैं वैसे नहीं हैं जैसे दो तीन साल पहले तक थे जो सबसे बड़ा मसला है वो आजकल रिहायश वगैरह का है यहाँ पे रिहायश रेंट वगैरह इतना महंगा हो गया है कि जो लोग पहले से यहाँ पे रहते थे उनके लिए अफोर्ड करना भी ये मुश्किल हो रहा है तो जो लोग नए आ रहे हैं उनके लिए तो ये मुश्किल तरीन है यही वजह है कि ये देखिये आप टटो का जो कह लें कि ये दिल है टोरोंटो का डाउन टाउन यहाँ पे ये यह जो एक ग्रीन सा पार्क हुआ थ, करता था अभी ये टेंट सिटी बन गया है और यही हाल पूरे कैनेडा का है इस वक्त हत्या के ये जो लोग हैं जो टेंट लगा के बैठे हैं ये होमलेस पीपल ये रेफ्यूजी भी हैं इनमें से कुछ वो लोग हैं जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे अपने रिहाइश के लिए उनके पास जॉब्स नहीं है और भी बहुत से हालात है जिनकी वजह से लोग जो है वो होमलेस हो चुके हैं ढेरों की तादाद में यहाँ पे रिफ्यूजी आ रहे हैं और असाइलम सीकर्स जो हैं वो पनाह लेते हैं यहाँ पे इस तरह अंधाधुम जो है वो लोग आने की वजह से और आगे से जो सहूलतें हैं वो मैसर ना होने की वजह से और फिर रिहायश जो है मकान घर वगैरह वो बहुत महंगे होने की वजह से लोग जो है वो अब होमलेस के तौर पे रह रहे हैं अभी ये दिसंबर का महीना है और ये बेचारे यहाँ पे पड़े हुए हैं हत्या की हकूमत इस पे बहुत अच्छे से काम कर रही है वो बहुत से लोगों को वो शेल्टर्स में लेके जाते हैं उनको घरों में पना देते हैं कुछ चर्च भी बाकायदगी से कुछ लोगों को रात को जाने के लिए जगह मुहैया करते हैं लेकिन फिर भी क्योंकि आए दिन यहाँ पे इमिग्रेंट्स आते जा रहे हैं आते जा रहे हैं तो बहुत मुश्किल हो गया सबको एकदम से सेटल करना और ये लोग खुद तो इस सर्दी में ठठर ही रहे हैं लेकिन साथ में जो लोग यहाँ के रिहायशी हैं पहले वो भी सख्त अपसेट है उनकी वजह से क्योंकि माहौल कुछ और तरह का हो गया इससे क्राइम बढ़ने का भी अच्छा होता है तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि आजकल जो है कनाडा में इसी वजह से बहुत स्ट्रेस बहुत टेंशन पाई जा रही है क्योंकि यहाँ पे तरक्की के मौके दिन ब दिन कम होते जा रहे हैं लोग जो है बहुत ज़्यादा आते जा रहे हैं और लोग भी वो आते जा रहे हैं जो ना काम पसंद करते हैं ना काज पसंद करते हैं बस बैठना उनको पसंद है तो इन्हीं हालात की वजह से कनाडा भी और कनाडा में रहने वाले लोग भी जो है वो बहुत सफ़र कर रहे हैं तो ये थी मेरी आज की वीडियो अगर ये आपको पसंद आई तो इसको लाइक कर दें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा मिलेंगे अगली किसी वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़